गाइस क्या आप भी उसमें लेते हो साउंड इफेक्ट क्या? तो गाइस वीआर के टास्क जैसे यूट्यूबर की तरह आप भी उसमें लेते हुए होगे साउंड इफेक्ट। तो गाइस आज मैं आपको दो ऐसे साउंड इफेक्ट बताऊंगा जो आपके काम आएंगे आपके वीडियो में आगे चल के। और गाइस ये साउंड इफेक्ट बहुत ज्यादा बढ़िया है। और गाइस एक भी साउंड इफेक्ट आपको बढ़िया लगता है तो प्लीज इस वीडियो को अपना भाई मान के मेरे को अपना भाई मान के सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट करना, ठीक है गाइस। तो गाइस पहले और गाइस जितने भी साउंड्स आएंगे उनको ध्यान लगा के गौर लगा के सुन लेना क्योंकि ये साउंड इफेक्ट आप छूट नहीं जाए क्योंकि ये बहुत बढ़िया साउंड इफेक्ट है। तो गाइस साउंड इफेक्ट नंबर 1, साउंड इफेक्ट नंबर 2। और गाइस तो गाइस ये जो साउंड इफेक्ट थे जो आपको अभी आपने सुने, ये दोनों आपको साउंड इफेक्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलेगी। ये गाइस आपको पिक्सा वेबसाइट पे आपको जाके सर्च करना पड़ेगा, वहाँ पे आपको ये वेबसाइट है, ये आपको इफेक्ट्स मिलेंगे साउंड इफेक्ट। तो गाइस इन्हीं को आप सर्च कर लीजिएगा पिक्सा पे। तो गाइस मिलता है वीडियो में।